हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ है। आज बात करेंगे हम हेड साउंड की बात करेंगे। ठीक है, जो आपका हेड साउंड है वो कितने होते हैं, ठीक है, उनकी बात करेंगे। तो आपका हेड साउंड वो 4 होते हैं। ठीक है, जो आपके हेड के द्वारा साउंड जनरेट किए जाते हैं वो 4 साउंड जनरेट किए जाते हैं। ठीक है, आपने सुना होगा S1, S2, S3, S4। ठीक है, या आप लोगों ने सुना होगा लब डब। ठीक है, ये साउंड ये होते हैं। ठीक है, इसके अंदर जो आपका S1, S2 है यानी कि जो लब डब है वो तो आपको इजीली साउंड सुनाई देता है। ठीक है, जो बाकी का S3, S4 है वो सुनाई नहीं देता है क्लियरली आपको। ठीक है, तो ये साउंड कैसे जनरेट होगा। ठीक है, तो अब देखते हैं इसके अंदर जो आपका हार्ट है। ठीक है, इसके अंदर जैसे ही आपका सुपीरियर और इंफीरियर वेना को की तरह ब्लड यहाँ पर ड्रेन हुआ राइट एट्रियम के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर जो ये वाल्व है, ठीक है, और इधर से आपका जो लंग्स है, लंग्स से ब्लड आएगा पल्मोनरी जो आपकी वेन्स है उनके थ्रू यहाँ पर लेफ्ट एट्रियम के अंदर। ठीक है, तो सेम टाइप पर दोनों आपके जो एवी वाल्व ओपन होंगे और ब्लड कहाँ ड्रेन कर देंगे, जो आपका राइट वेंट्रिकल्स है और लेफ्ट वेंट्रिकल। तो ये वाल्व ओपन हुए हैं। ठीक है, ये एवी वाल्व ओपन हुए और वापस बंद हुए। बंद होंगे क्यों? क्योंकि जो बैक फ्लो न हो। ठीक है, जब ये बंद होंगे तब आपका साउंड जनरेट होगा क्या भाई, लब्स, जिसे आप S1 भी बोलोगे। ठीक है, फिर यहां पर ये कॉन्ट्रैक्शन करेंगे वेंट्रिकल्स, तो जो राइट साइड का है वो तो जाएगा आपका पल्मोनरी के अंदर, पल्मोनरी आर्टरी के अंदर, लेफ्ट वाला जाएगा आर्च ऑफ अरोटा के अंदर। ठीक है, तो यहां भी आपके क्या है भाई, वाल्व प्रेजेंट है। ठीक है, क्या है भाई, वाल्व प्रेजेंट है। तो जो पल्मोनरी और एरोटिक वाल्व है ये भी जब बंद होंगे तब भी साउंड जनरेट होगा, और वो कौन सा होगा, डब साउंड। तो आपको लब और डब दो साउंड सुनाई देंगे इजीली। ठीक है, जिनको आप दूसरे तरीके से S1, S2 भी बोलोगे। ठीक है, नेक्स्ट, अब ये सुनने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं जिसे बोलते हैं स्टेटोस्कोप। ठीक है, और यदि आपके पास में स्टेटोस्कोप नहीं है तो आपको अपना जो ईयर है वो पेशेंट के जो लेफ्ट साइड का निपल है उसके जस्ट बिलो अप्लाई करना है। और स्टेटोस्कोप है तो स्टेटोस्कोप को भी भाई जो पेशेंट है उसके लेफ्ट निपल के जस्ट बिलो अप्लाई करना है, तो आपको हार्ट साउंड सुनाई देगा। ठीक है, ये जो हेड साउंड है वो आपको सुनाई देगा। नेक्स्ट, स्टेटोस्कोप है, उसके दो पार्ट होंगे। एक जो बड़ा वाला पार्ट होगा जो पेशेंट के लगाया जाएगा, और एक छोटा वाला। जो बड़ा वाला पार्ट होगा उसको डायफ्राम बोलेंगे। ठीक है, और जो छोटे वाला होगा वो बेली पार्ट होगा, जो लंग साउंड वगैरह सुनने के काम आएगा, और डायफ्राम पार्ट होगा जो हार्ट साउंड सुनने के काम आएगा। ठीक है, तो ये आपके साउंड है। ठीक है, जो हमें यहाँ देखेंगे। तो अब इनकी थ्योरी देखते हैं। हेड है वो जनरली वी कैन नॉट हियर द इंडिविजुअल हेड साउंड। ठीक है, बट द ईयर और डायफ्राम ऑफ स्टेटोस्कोप। ठीक है, अभी मैंने बताया था डायफ्राम और बेली पार्ट। ठीक है, स्टेटोस्कोप की। तो देखो, सामान्य जनरली आपको हेड साउंड वो ऐसे सुनाई नहीं देगा, लेकिन आपको जो ईयर या डायफ्राम ऑफ स्टेटोस्कोप है उसको क्या करना है, प्लेस ऑन द चेस्ट, चेस्ट के ऊपर प्लेस करना है जस्ट बिलो द लेफ्ट निपल। जो आपका लेफ्ट निपल का जो जस्ट बिलो, जस्ट नीचे क्या उसे अप्लाई करना है। ठीक है, तब आपको हेड साउंड सुनाई देगा। देयर आर 4 हेड साउंड इन ए पर्टिकुलर कार्डियक साइकिल। जब एक कार्डियक साइकिल कंप्लीट होती है, मतलब आपका हार्ट एक बार कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होगा, ठीक है, उसके अंदर आपको 4 हेड साउंड सुनाई देंगे। द फर्स्ट 2 हेड साउंड इजीली आइडेंटिफाइड एंड साउंड आर लाइक लब डब। ठीक है, जो फर्स्ट 2 साउंड होते हैं वो आपको इजीली क्या हो जाते हैं, आइडेंटिफाई हो जाते हैं। ठीक है, और ये साउंड है वो कैसे होंगे, लब डब होंगे, जिन्हें दूसरा नाम भी बोलेंगे S1 और S2। ठीक है, व्हेन द एवी वाल्व क्लोज, जब आपका एवी एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व बंद होता है, ए साउंड इज जनरेट लब। जब साउंड क्या होगा, एक साउंड जनरेट होगा जो कैसा होगा, लब। इट इज ए स्लाइटली लाउड, और एक कैसा होता है, स्लाइटली लाउड होता है। अभी मैंने जो डायग्राम में भी समझाया था। ठीक है, नेक्स्ट, आफ्टर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन पल्मोनरी एंड एरोटिक वाल्व क्लोज एंड कोज साउंड ऑफ डब। जब आपका वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हुए, ठीक है, तो बैक फ्लो को रोकने के लिए आपके जो पल्मोनरी और जो एरोटिक वाल्व है वो बंद होंगे। ठीक है, बंद होंगे तो साउंड जनरेट करेगा भाई डब साउंड। ठीक है, नेक्स्ट, S3 अक्कर इन इजीली डायस्टोल ऑफ हार्ट आफ्टर S2। जो आपका S3 जो साउंड जनरेट होगा वो आपका जो S2 होगा उसके बाद में होगा, जब डायस्टोल होता है, हार्ट आपका डायस्टोल होगा तब होगा। ठीक है, नेक्स्ट, S4 अक्कर जस्ट बिफोर S1 एट द एंड ऑफ डायस्टोल। जब डायस्टोल का एंड होता है तब आपका S4 होता है, और S4 जस्ट S1 से पहले होगा। जब आपका S1 होगा उससे जस्ट पहले होगा S4, और कब होगा, जब आपका हार्ट डायलेट होता है, डायस्टोल हो रहा है, उसके एंड में होगा। ठीक है, नेक्स्ट, S3 एंड S4 दे में इंडिकेट हार्ट फेलियर और हार्ट प्रॉब्लम।
और जो आपका S3 और S4 है वो क्या इंडिकेट करते हैं भाई, या तो आपके हार्ट फेलियर को या कोई ना कोई हार्ट के अंदर प्रॉब्लम है उसको आपका इंडिकेट करते हैं। ये आपके हार्ट साउंड है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम कार्डियक आउटपुट की बात करेंगे, ठीक है, कि आपका हार्ट वो कितना कार्डियक आउटपुट देता है, ठीक है, जो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे।